गाड़ी में सस्पेंशन में से कोई अजीब से एक नॉइज़ आ रही है, जो मैं आपको सुनाता हूँ। देखो, जब भी हम स्टीयरिंग को लेफ़्ट राइट करेंगे तो आप आवाज़ जो है नोटिस करना, लेफ़्ट साइड से आ रही है। तो जैसा कि आपने आवाज़ सुना, तो कई बार जो कस्टमर होते हैं वो घबरा जाते हैं कि आखिरकार ये जो आवाज़ है वो किस चीज़ का आवाज़ है, कहीं बड़ा खर्चा तो नहीं है। तो मैं आपको बता दूं, इसमें कोई बड़ा खर्चा नहीं होता है। एक आधा पार्ट जो होता है वो सस्पेंशन में से वो ड्राई हो जाता है, जिसके वजह से ये नॉइज़ आना शुरू हो जाता है। तो जहाँ तक मुझे इसका आवाज़ जो लग रहा है वो चिमटे का गोली ख़राब है इसका। तो मैं आपको खोल के दिखाऊँगा कि किस तरीके से हम इसको चेंज करते हैं। अभी मैं ऑन रोड गाड़ी टेस्ट कर रहा हूँ और साउंड जो है, नॉइज़ जो है वो काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ आ रहा है, नोटिस करो। तो आपने देखा कितना गंदा आवाज़ कर रहा है ये, और काफ़ी इरिटेट वाला नॉइज़ है ये। तो अभी हम इसको करेंगे साइलेंट पूरा, और सिर्फ एक पार्ट डालेंगे, और वो एक पार्ट डाल के जो इस गाड़ी का जो प्रॉब्लम वो ख़त्म हो जाएगा। तो चलिए दिखाता हूँ मैं आपको। और न्यू वाली गोली है, तो यार पुराने वाली। अभी हम इसको चिमटे में फिट करेंगे और इसकी आवाज़ चली जाएगी। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इसका गोली मैंने डाल दिया है और इसी चीज़ का आवाज़ था ये। और इधर मैं आपको दिखाऊं तो ये देख पा रहे हैं कितना यहाँ से हुआ क्या है, इसका ये बूट फट के यहाँ से मिट्टी और पानी अंदर जाने लगा और इसका हो गया ग्रीस ख़राब, देख पा रहे हैं। उसकी वजह से ये आवाज़ करने लगा। ठीक है, तो अभी मैं इसको फिट करता हूँ और इसकी आवाज़ को साइलेंट करता हूँ। हाँ जी, सिलेरियो का मैंने गोली डाल दिया है और अभी मैं रोड टेस्ट कर रहा था, तो इसकी आवाज़ बिल्कुल साइलेंट हो गई है। जो आवाज़ आ रही थी चूँ चूँ की, स्टीयरिंग मोड़ने पे भी और गाड़ी चलने में भी आवाज़ आ रही थी, जो गाड़ी होगी बिल्कुल साइलेंट। मैं आपको चेक कराता हूँ। तो अभी गाड़ी खड़ी है और आप आवाज़ नोटिस करना, मैं स्टीयरिंग को घुमाऊँगा। कोई आवाज़ नहीं है, बिल्कुल साइलेंट हो गया है। अगर आपकी गाड़ी में कुछ इस तरीके का प्रॉब्लम है, और या फिर और कोई प्रॉब्लम है गाड़ी में जिससे कि आप परेशान हैं, कई जगह आपने चेक करा लिया पर उसका हल नहीं हो पा रहा है, तो आप एक बारी हमारे पास आइए, हमारे वर्कशॉप विजिट कीजिए। A to Z कार सर्विस, लुधियाना, पंजाब। दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कीजिए या व्हाट्सएप कीजिए, आपको सपोर्ट मिलेगा।